राम राम सभी ने। आज का व्लॉग जो अपना 130वां व्लॉग है। और जो पंखे में जो दिक्कत आ गई है, ये जो इसकी स्पीड देखो, ये जो है 4 पर है। 4 पर देखो जो कितनी तेज भागता पंखा। और अभी जो है ये 4 पे है, अभी जो 3 पे करेंगे। 3 पर स्पीड देखना इसकी। 3 पर ये जो है ये स्पीड है इसकी। और अभी जो है 2 पर स्पीड दिखाते हैं। ये जो है स्पीड 2 पर है इसकी। और अभी जो है 1 पर स्पीड करेंगे। ये जो है 1 पर है। और अभी जो बंद हो गया। अब जो 4 पर करेंगे, देखो 4 पर कितना भाग पे है। और पता नहीं जो है इसमें दिक्कत है पंखे में या जो इसमें रेगुलेटर में इसके दिक्कत आई है। नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दियो किसी भाई ने बेरा हो तो क्या दिक्कत हुई इसमें।